मोर को ही क्यों बनाया गया देश का राष्ट्रीय पक्षी? राष्ट्रीय पक्षी के लिए सारस, हंस, ब्राह्मणी, काइट के नामों पर भी विचार किया गया था। खूबसूरत और रंग बिरंगे पक्षी मोर को ही क्यों बनाया गया देश का राष्ट्रीय पक्षी? दरअसल 1960 में नेशनल बर्ड सिलेक्शन के लिए तमिलनाडु राज्य के उदगमंडलम में एक मीटिंग हुई थी। मीटिंग की गाइडलाइन के अनुसार देश के हर हिस्से में पाए जाने वाले पक्षी को नेशनल बर्ड चुना जाना था। 26 जनवरी 1963 को मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया गया। इसके अलावा आम आदमी उसे जानता हो और वो भारतीय संस्कृति